के कई क्षेत्रों में आज तूफानी बारिश। उपखंड क्षेत्र के कई इलाकों में आज इंद्रदेव भारी बारिश के साथ मेहरबान हुए। सीमावर्ती इलाकों में कम बारिश की वजह से आज भूमि पुत्रों के चेहरे पर खुशी की मुस्कान की झलक देखने को मिली। भगवान कन्हैया मूर्ति विसर्जन करने के लिए तालाब सूखे पड़े थे, परंतु इस पावन अवसर पर इंद्रदेव जमकर बरसे और तालाबों में पानी की अच्छी आवक हुई। भगवान कृष्ण की मूर्ति सिर पर विराजमान कर महिलाएं दोगुनी खुशी के साथ मूर्ति का तालाब में विसर्जन किया।